हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। ये फ्रंट लोड मशीन पैनासोनिक कंपनी का है। इसमें हमें इसका बेरिंग ऑयल सील प्लस स्प्लेंडर चेंज करना है। तो इस पर एक प्रॉपर वीडियो हम पूरा इसको खोलने से लेकर पूरी वीडियो इसकी बनाएंगे आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर। इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर करके रखें। सबसे पहले आपको सारा इसकी प्रेशर मशीन प्रेशर मशीन से सारी